Good morning students, now we are going to continue the chapter of how do organisms reproduce. Students, in previous lecture we have talked about the changes that take place in boys and girls during the period of puberty, how these changes are related to the sexual reproduction in human being. Students, we have talked all these things. Now we are going to discuss about the male reproductive system. Students, if we talk about the male reproductive system, then we find that there are portions that produce the male germ cell or male gamete, that is sperm, and the other portion that deliver these germ cells to the site of fertilization. Students, in male reproductive system, the testes produce these male germ cell are male gamete, that is sperm. Now these testes are situated outside the abdominal cavity in scrotum. Students, a very important question arises that why testes situated outside the abdominal cavity. So bachon, aap jaan lijiye, the temperature that is required for the formation of male gamete, that is sperm, is lower than the body temperature. इसलिए ये जो testes होते हैं, they are situated outside the abdominal cavity. Students, आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं, this is the testes and testes is situated outside. ये abdominal cavity के बाहर है और कहाँ पर है, यहाँ पर आप दिख रहा होगा, ये स्क्रोटम के अंदर इनक्लोज होते हैं. स्क्रोटम इज अ आउटर मेम्ब्रेन दैट प्रोटेक्ट द टेस्टिस फ्रॉम द सीवियर शॉक एंड इंजरीज. ओके, सो टेस्टिस इज प्रोटेक्टेड बाय द स्क्रोटम. स्क्रोटम के द्वारा इसको प्रोटेक्ट किया जाता है और ये टेस्टिस एब्डोमिनल कैविटी के क्या होता है, बाहर होता है. सो द मेल गैमेट इज प्रोड्यूस बाय द टेस्टिस एंड दिस टेस्टिस आर द यस, आपने जान लिया. And in spite of the secretion or production of male germ cell or male gamete, these testes also produce male hormones. That is result that is the reason for the result of puberty in males. यानी इन्हीं हार्मोन की वजह से, इसी हार्मोन की वजह से मेल के अंदर क्या होते हैं, वो changes arise होते हैं during the puberty. And the hormone that is secreted by the testes, students, you are well aware that is testosterone. Testosterone is male hormone और ये testes से secrete होता है. ये human being के अंदर जो males होते हैं, इन males के अंदर secondary sexual character के लिए क्या होते हैं, responsible होते हैं. males के अंदर secondary sexual character इसी hormone की वजह से होता है. Students, अब आपने देखा कि ये testes जो होता है वो male hormone भी secrete करता है and male gamete या sperm का भी secretion करता है. Now this sperm that is produced by the testes is need to transfer from the testes and this is carried out by the vas deferens. Students, this is the vas deferens. This test male gamete, that is sperm, is delivered through the vas deferens. Vas deferens के द्वारा ये क्या होते हैं, male gamete, जिसे sperm के नाम से जानते हैं, इसको deliver किया जाता है. And this vas deferens is unites with a tube coming urinary bladder, that is called as urethra. Students, आप देख सकते हैं, this is the urethra. And ये कहाँ से आ रही है, yes, urinary bladder से. तो ये vas deferens जो क्या होते हैं, किससे कनेक्ट होते हैं, यस टेस्टिस से. ये आकर के किससे यूनाइट होते हैं, यस आपने अभी देखा यूरिनरी ब्लैडर से, जो एक ट्यूब आती है जिसे हम यूरेथ्रा कहते हैं, उससे कनेक्ट होती है. नाउ हम कह सकते हैं कि यूरेथ्रा मेक्स अ कॉमन पैसेज फॉर बोथ डिस्चार्ज ऑफ यूरिन एंड डिलीवरी ऑफ द स्पर्म.
इस तरह से यूरेथ्रा एक कॉमन पैसेज बना लेता है जिसके द्वारा यूरिन को भी डिस्चार्ज किया जाता है और उसके साथ साथ स्पर्म की डिलीवरी भी की जाती है। स्टूडेंट्स, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस स्पर्म की डिलीवरी के समय यहाँ पर वास डिफरेंस से एलॉन्ग द वास डिफरेंस देर आर द यस ग्लैंड दैट इज प्रोस्टेट ग्लैंड एंड सेमाइनल वेसिकल। आप यहाँ पर देख सकते हैं दिस इज द प्रोस्टेट ग्लैंड एंड दिस वन इज द सेमाइनल वेसिकल। दीज आर द ग्लैंड विच आर फाउंड ऑन द पाथ ऑफ द वास डिफरेंस एंड दे एड दियर सेक्रीशन टू द स्पर्म। ये वास डिफरेंस से लगे होते हैं और ये अपने अपने सेक्रीशंस को क्या करते हैं स्पर्म के साथ मिक्स कर देते हैं सो दैट देयर ट्रांसपोर्टेशन मे बी ईजियर। आसानी से वो क्या हो सके ट्रांसपोर्ट हो सके डिलीवर हो सके। ठीक है स्टूडेंट्स, कभी कभी पूछता है कि व्हाट इज द रोल ऑफ द सेक्रीशन ऑफ सेमाइनल वेसिकल एंड प्रोस्टेट ग्लैंड। तो मैंने बताया कि पहला फंक्शन तो क्या है कि ये इस स्पर्म को इसके ट्रांसपोर्टेशन को ईजियर बनाता है, ईजिली उसको क्या कराता है ट्रांसपोर्टेशन कराता है। दूसरी चीज इट इज ऑल्सो यूज टू नरिश द स्पर्म, यानी स्पर्म के नरिशमेंट के लिए उसके न्यूट्रिशन के लिए भी यूज होता है, यानी ये स्पर्म को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। स्टूडेंट्स, इस तरह से ये सेमाइनल वेसिकल और प्रोस्टेट ग्लैंड अपने सेक्रीशंस को इनके अंदर ऐड कर देते हैं जिससे ये इजीली ट्रांसपोर्ट हो जाता है। ठीक है, और इस लिक्विड को सीमेन के नाम से जानते हैं स्टूडेंट्स, दैट इज कॉल्ड एज सीमेन। सीमेन द मिक्स अप ऑफ सेक्रीशन ऑफ सेमाइनल वेसिकल एंड प्रोस्टेट ग्लैंड विद स्पर्म इज नोन एज सीमेन। यस, इसी को सीमेन के नाम से जानते हैं। तो ये सीमेन के फॉर्म में लिक्विफाइड हो जाता है, लिक्विड हो जाता है और इसका ट्रांसपोर्टेशन यूरेथ्रा के थ्रू क्या होता है आसानी से हो जाता है। स्टूडेंट्स, नाउ मैंने दूसरे पोर्शन की बात की थी, दैट इज द पेनिस। अब ये पेनिस एक कापुलेटरी ऑर्गन होता है और इसी पेनिस के थ्रू, ठीक है, मेल गैमेट के पास या हम कह सकते हैं एट द साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन ये स्पर्म क्या होते हैं डिलीवर किए जाते हैं। स्पर्म्स आर द टीनी बॉडीज विच हैव टेल, इसके पास एक छोटी सी टेल होती है विच मेक्स इट मोटाइल, ठीक है, जिसकी वजह से ये क्या होता है मूवमेंट करता है और इसी टेल की हेल्प से ये फर्टिलाइजेशन की साइट तक क्या करता है मूव करते हुए जाता है। इट मीन्स पेनिस के द्वारा ये जो स्पर्म्स होते हैं इनको इनकी डिलीवरी कहाँ पर की जाती है वेजाइना के अंदर की जाती है और वेजाइना के अंदर जो है ये वहाँ से क्या होता है एट द साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन मूव करते हुए सर्विक्स के थ्रू इंटर करते हैं। स्टूडेंट्स, इस तरह से ये मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का जो फंक्शन होता है जो वर्क होता है वो कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, और फिर फर्टिलाइजेशन के बाद जो है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का यूज होता है। स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। आई होप यू आर इंजॉइंग विद दिस वीडियो एंड दिस टॉपिक। स्टूडेंट्स, नाउ इट्स टाइम फॉर द क्वेश्चन आर ऑफ दिस टॉपिक। देयर आर फाइव क्वेश्चंस, वन बाय वन वी आर गोइंग टू डिस्कस। फर्स्ट वन इज व्हाट इज द रोल ऑफ सेमाइनल वेसिकल एंड प्रोस्टेट ग्लैंड, अभी मैंने आपको डिस्कस करके बताया क्या रोल होता है। सेकेंड वन इज व्हाट आर द फंक्शंस परफॉर्म बाय द टेस्टिस इन ह्यूमन बींग्स, ह्यूमन बींग के अंदर टेस्टिस का क्या रोल होता है इसके बारे में भी हमने डिस्कस किया, आप इसको इजिली क्या कर सकते हैं राइट कर सकते हैं। थर्ड वन इज लिस्ट द पार्ट्स ऑफ ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम विच कंट्रीब्यूट फ्लूइड टू द सीमेन, स्टेट टू एडवांटेजेस सीमेन ऑफर्स टू द स्पर्म। मैंने अभी जस्ट बात किया कि क्या एडवांटेज क्या फंक्शन हो सकते हैं, यस, उसको आपको राइट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज राइट टू इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ टेस्टोस्टेरॉन, टेस्टोस्टेरॉन का क्या फंक्शन है, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर, मेच्योरिटी, एडोलसेंस, ये सारी चीजों के लिए, यस, तो ये आंसर लिखना है। एंड लास्ट बट नॉट लीस्ट, व्हाई डू टेस्टिस सिचुएटेड आउटसाइड द एब्डोमिनल कैविटी, मैंने बताया ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसका पॉसिबल आंसर क्या होगा, बिकॉज द रिक्वायर्ड टेम्परेचर फॉर द फॉर्मेशन ऑफ स्पर्म इज लोअर देन द बॉडी टेम्परेचर। स्टूडेंट्स, बॉडी का टेम्परेचर नियर अबाउट जो है वो 36 डिग्री के आसपास होता है, तो उससे दो या तीन डिग्री कम पर स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, इट मीन्स
34 डिग्री के आसपास जो है स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। बॉडी का टेम्परेचर 36 से 37 मीन्स 98.6 फारेनहाइट होता है, ठीक है। तो आज के लेक्चर में इतना ही रखते हैं स्टूडेंट्स, आई होप यू विल एंजॉय, ओके टू अटेम्प्ट ऑल दिस क्वेश्चंस। बाकी नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करते हैं, आज के लिए इतना ही, थैंक यू, दैट्स ऑल।